वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, मैं आज कुछ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। 26 मई को ट्यूसडे था। वो बहुत बारिश आया था और बारिश और हवा भी चला था, इसीलिए जो मेरा बाइक रखने का जो घर बना के दिया था वो पूरी तरह से टूट गया था। और इसके वजह से वो घर मेरा बाइक के ऊपर ही गिरा, तो मेरा साइड का मिरर पूरी तरह से टूट गया। तो मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाहता हूँ कि मैं कैसे इस मिरर को ठीक किया। तो आप लोग देख सकते हैं। मैं आप लोगों के साथ इसलिए शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि शायद आप लोगों को भी थोड़ा मदद मिल जाए कि अगर इसे कुछ टूट जाने से मिरर आप लोग भी घर बैठे बैठे ठीक कर सके। लेकिन मैं मैकेनिक नहीं हूँ, फिर भी ये सब कर रहा हूँ और मुझे अच्छा लगता है ये सब करने। तो आप लोग भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूँ, तो आप लोग भी कर सकते हैं। ये मैं दिखाता हूँ मैं कैसे ठीक किया। अगर मिरर का ये पार्ट निकल जाए तो आप लोग जला के ही करना पड़ेगा, मतलब आप लोग का मिरर निकलना पड़ेगा। जो कॉन्वेक्स मिरर है वो पहले निकलना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ का नाट अंदर से फिट करना पड़ेगा, क्योंकि ये बाहर से नहीं फिट कर सकते हैं। तो मैंने पहले जलाया और उसके बाद मिरर को निकालने के लिए कोशिश की, क्योंकि ये दूसरा नट है ही नहीं ये खोलने के लिए। तो मैंने पहले इसको जलाया, दिखाता हूँ मैं कैसे जलाया, दिखाएगा। और उसके बाद जो मिरर का साइड का पोर्शन है ये धीरे धीरे करके मैंने निकाला। निकाल के जो यहाँ का अंदर का नट है वो फिट किया। तो आइए मैं दिखाता हूँ आप लोगों को मैं कैसे जलाया। लेकिन मेरा थोड़ा ज़्यादा जल गया साइड का मिरर। लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, मेरा गलती हुआ तो आप लोगों को नहीं होना चाहिए। ये देखिए आप लोग, ऐसा मेरा थोड़ा ज़्यादा जल गया था। तो ये मैं कैसे जलाया उसको मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ऐसा करके मैंने जलाया और जला के जो मिरर निकालने के लिए कोशिश किया। थोड़ा ज़्यादा जल गया मेरा। और ऐसे कर करके उसके बाद साइड से धीरे धीरे करके उसका जो पार्ट है वो थोड़ा ढीला हो गया, तो निकलने के लिए इजी हो गया। और उसके बाद निकल गया मेरा मिरर। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ऐसे निकल गया था। लेकिन मेरा थोड़ा ज़्यादा जल गया, लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। ये देख सकते हैं आप लोग। और दूसरा नट है ही नहीं, जलाना ही पड़ेगा उसका, और दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर आप नहीं सकते हैं तो शायद मैकेनिक भी कर देगा। ये देख सकते हैं अंदर में कुछ है, बहुत भारी भारी सा। ये बहुत भारी पोर्शन है, अंदर में कुछ है। अंदर में क्या है देखता हूँ। ये देख सकते हैं, ये कुछ भारी पोर्शन दिया है, पता नहीं क्यों, शायद कुछ काम आ जाए। ये ऐसा दिया है। ये देख सकते हैं आप लोग। और उसके बाद यहाँ पे जो था, मतलब मेरा ये पार्ट निकल गया था, ये पूरा का पूरा मिरर ही निकल गया था। और दूसरा ऑप्शन है ही नहीं, नहीं खोलने से हम लोग नॉट फिट नहीं कर पाते। तो देख सकते हैं मैं कैसे फिट किया इसको, दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए मैंने कैसे अब फिट किया। इससे पहले ये पार्ट खुशाना पड़ता है, क्योंकि ये बाहर से पूरा निकल गया था, इसीलिए मैं नहीं कर पाया था। तो उसके बाद जो उसका नट है वो खुशाना पड़ता है।
ये वाला नट ये बाहर से नहीं घुसा सकता, इसीलिए अंदर से घुसाना पड़ता है। ये देख सकते हैं आप लोग, ऐसे घुसाना होता है क्योंकि वो मिरर इसे राउंड राउंड होके घूमता रहेगा इसका नट के ऊपर, इसीलिए इसीलिए ऐसे घुसाना होता है। और इसीलिए बाहर से भी नहीं घुसा सकता इसको। ऐसे किया, ऐसे फिट किया, और उसके बाद ये देख सकते हैं आप लोग, मेरा एक हाथ से मोबाइल ले रहा हूँ इसलिए थोड़ा आप लोगों को दिखाने में तकलीफ हो रहा है। मैं स्टैंड भी यूज नहीं किया। बहुत इजी है, बहुत इजी है, कर सकते हैं आप लोग, इसीलिए आप लोगों को दिखाया। अगर आप लोगों को डर है कि मेरा मिरर ख़राब हो जाएगा तो मत कीजिए ये सब। लेकिन ऐसे भी मिरर ख़राब ही हुआ है और दूसरा ऑप्शन है ही नहीं आप लोगों के पास, क्योंकि वो वहाँ से निकल जाने से शायद मैकेनिक भी बोल देगा नया मिरर ख़रीदना पड़ेगा, क्योंकि वो लोग भी किससे जला के ये सब कैसे करेगा। कोई कोई कर देगा शायद, लेकिन अगर सर्विस सेंटर में जाएगा तो शायद बोल देगा नया ख़रीदना पड़ेगा। तो ये नट ऐसे घुसाना होता है। इससे आप लोग काम चला सकते हैं, कुछ थोड़ा पैसा बचा सकते हैं। मैंने उसको टाइट किया है। तो उसके बाद ये नट को पूरा टाइट कर देना है। और इसके बाद जो पहले का ये हम लोगों का जो भारी भारी सब पोर्शन था वो यहाँ पे फिट करना है, पहले की तरह जैसे था ऐसे ही फिट करना है। देख सकते हैं पूरे तरह से पूरा लग गया, मैंने टाइट कर दिया है उसको। ये देख सकते हैं ऐसे घूमता है, मतलब बहुत ज़्यादा भी टाइट नहीं करना है, क्योंकि ज़्यादा टाइट करने से आप लोग बाद में खोल भी नहीं पाएगा और ज़्यादा टाइट भी हो जाएगा, ये मिरर घुमाने में थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। और ज़्यादा ढीला भी नहीं करना है, अगर ढीला करने से मिरर बार बार ऐसे गिर सकता है साइड में। अभी आप लोग देख सकते हैं मैं इसको कैसे घुसाया। ये पहले की तरह ही घुसाना है। ये देख सकते हैं आप लोग, जैसे था ऐसे ही फिट करना है उसको। जैसे था तो ऐसे फिट करना है, और उसके बाद इसका ऊपर मिरर लगाना है। हम लोग का मिरर पहले जैसे था ऐसे ही लगाना है। उसके बाद साइड साइड से धीरे धीरे करके लगाना है उसको। ये देख सकते, ये लग जाएगा, आसानी से लग जाएगा। धीरे धीरे करके साइड से लगाना है। और इसके बाद फिर से थोड़ा जला सकते हैं आप लोग, उसको फिट करने के लिए जला के फिट कर सकते हैं।
तो ऐसे मैंने लगा दिया है। ये मेरा थोड़ा ख़राब ही दिख रहा है, लेकिन ये ज़्यादा जल गया इसलिए, नहीं तो बहुत अच्छा दिखता। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, आप लोगों को थोड़ा जला के ही खोलना है और उसके बाद अच्छा से फिट करना है। ये देखिए आप लोग, पूरा मेरा फिट हो गया, लेकिन इसका वजह से थोड़ा ख़राब ख़राब दिख रहा है। ये देख सकते हैं, पूरा पूरा फिट हो गया मेरा। कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, उसका वजह से कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि पूरा टाइट करके फिट किया है मैंने, और थोड़ा सा भी निकलने का चांस ही नहीं है। आप लोग भी ऐसे ही पूरा टाइट करके लगाना है, क्योंकि जो बाइक में वाइब्रेशन आता है उसका वजह से निकल सकते हैं मिरर, अगर अच्छे से फिट नहीं किया तो। मेरा लेकिन पूरा अच्छे से फिट हो गया, तो निकलने का चांस नहीं है। ये ऐसे दिखेगा बाइक में। मेरा बाइक R15 है, तो वहाँ पे ऊपर से ही दिखेगा। कोई बात नहीं, थोड़ा पैसा बच जाएगा मेरा, और आप लोगों का भी शायद कुछ हेल्प हो पाएगा। चेंज करेगा भी तो किसी दिन, दूसरा दिन करेगा, अभी तो ऐसे ही काम चल लेना पड़ेगा। तो इसके बाद ऐसे ऐसे फिट करना है, और इसका जो नाट है वो लगाना है। मैंने नाट लगा दिया है, ये देख सकते हैं आप लोग। जैसे नाट लगा के नाट को पूरा टाइट कर देना है, और इसके बाद आप लोगों का मिरर पहले का जैसा ही हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप लोग। मैंने पूरा टाइट कर दिया है, तो देख सकते हैं आप लोग, पहले का जैसा ही हो गया मेरा। ये देख सकते हैं। इसका जलने की वजह से थोड़ा लुक खराब हुआ है, लेकिन कम चल जाएगा मेरा इससे। ये जो 3 पड़ा है, उस दिन वही गिरा था, वो हवा चलने की वजह से पूरा टूट गया, इसीलिए यहाँ पे ही था। वो 3 जो थे, और वो बेम्बो जो है वहाँ से ही बनाया था वो घर। मैं रेंट पे रहता हूँ, तो रेंट का मालिक ने बनाया था। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल को, और शेयर भी कर दीजिए। थैंक यू।